ऐसी बदतमीजी खत्म करें अपनी ताकि पढ़ाई हो सके। जब पता है कि माइक से गलत आवाज आ रही है तो क्लोज योर माइक, बंद करिए इसको। जी वेल दिस इज क्वेश्चन नंबर 17। द वैल्यू इज 2 iota। दिस प्योर एंड इमेजिनरी नंबर। आर यू लिसनिंग माई वॉइस? हेलो, मेरी आवाज? यस सर, यस सर। सर आ रही आवाज, बिल्कुल क्लियर है। अच्छा जी, हसबें मामूल इसको हम करेंगे। यू विल इक्वेट द गिवन कॉम्प्लेक्स नंबर 0 + 2 iota एज x + 7 y। हमारा जनरल नंबर होता है। आफ्टर कंपेयरिंग दीज टू, बिकॉज आई टोल्ड यू इफ द टू कॉम्प्लेक्स नंबर्स आर इक्वल देन द रियल पार्ट्स विल बी इक्वल एंड द इमेजिनरी पार्ट्स विल बी इक्वल। सो इन दिस केस x विल बी 0 एंड y विल बी 2। ओके, देन यू ड्रॉ योर कॉम्प्लेक्स नंबर ऑन द अर्गन डायग्राम। Your real number x is 0. You are not to move on x-axis at all, neither right side or not the left side. Well, y value is 2, so you just want 2. This is your 2 iota. Okay. And very well, starting from this OX, yani positive x-axis of angle, apna start karenge, aur is complex number jahan aapka plot ho raha hai, wahan pe jao. जब आर आ रहा है उसके साथ टच करेंगे, द एंगल इज कमिंग टू बी 90 degree। हाउ डू यू फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स? वेरी वेल, सॉरी, वैल्यू ऑफ आर, द मॉडुलस स्क्वायर रूट ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर। सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई हियर। 0 स्क्वायर विल रिमेन 0, 2 स्क्वायर विल बी 4, स्क्वायर रूट ऑफ 4 विल बी 2, सो आर इज 2 थीटा। आई टोल्ड यू टेंजेंट इनवर्स वाई अपॉन एक्स, 2/0, 2/0, anything divided by 0 jumps to infinity, you must know it. And tangent inverse in infinity is 90 degree, and you are to write it in the radians, okay? Whenever you are to express your complex number in the exponential form, so you are to express your angle in radians. The 90 degree you multiplied with π/180. Any degree can be converted into radians by multiplying it with π/180. So answer is coming to be π/2. 90 degrees π/2. So exponential form is, I taught you, r e power iota theta. This is your exponential form. Just substitute the value of r and theta here. R is 2, e power π/2 and iota. Theta value is π/2 times iota. But this is the exponential form of 2 iota, okay? Similarly, see this number, -3 + 3√3 iota. This is your given complex number, equate to x plus iota y. You know, x is -3 and y is 3√3. Locate this on the Argand diagram. -3 will come on the negative x-axis and y value is positive, so you go upward. Your reference triangle is coming to be in quadrant number 2. Now look here. Again, you have to find the value of r and theta. R, you just square root of x square plus y square. Substitute these values. You will be getting 36 in the under root. Means, sorry, you write it as 6. 36 square root will be 6. Make it 6. Okay. Then alpha you have to calculate. I told you, just remove the negative signs. So taking inverse y upon x for alpha, taking inverse, value of y is 3√3 and value of x is, absolute value of x will be 3. Simplify, taking inverse √3. This will always be a 60 degree angle. Because angle is in the second quadrant, I told you alpha is coming to be
ऑफिस का है। पता है कि किसकी माइक से आवाज आ रही है, लेकिन उनको ख्याल नहीं है कि इसको बंद करो। क्या कर सकते हैं, वेल एंगल इज 60 डिग्री and quadrant is second. I told you in second quadrant you will subtract alpha from 180 degree as we did in the past case also. So 180 minus 60 will be 120. Isko radian mein change karenge to 120 ko pi upon 180 se multiply kijiye, that your theta will be expressed in radians. Ye aapka theta aa gaya 2 pi by 3. 6 मल्टीप्लाई डिवाइड किए दोनों को, 6 टू द 0 0 काट गए और 6 थ्री द 18 राइट। सो थीटा इज 2 पाई बाय 3, जस्ट एक्सपोनेंशियल फॉर्म विल बी r e पावर पाई ऑफ थीटा, 4 की जगह 6 लिखिए और e पावर 2 पाई बाय 3 आई ऑफ डन, थीटा की वैल्यू पुट कीजिए। आई एम श्योर यू कैन डू ऑल द क्वेश्चंस परसेंटेज 2। देखिए इसमें फिर आपकी एक तरह से और प्रैक्टिस हो रही है हाउ टू एक्सप्रेस your complex number in the polar form. अब ये देखिए third quadrant आ गया, minus one minus under root three, और अलग अलग कीजिए x की value minus one, y की value minus under root three, r की value under root के अंदर। देखिए जब bracket लगा रहे हैं ना square के लिए तो minus sign will be inside, कुछ लोग बाहर minus लिख देंगे और सारा question गलत हो जाएगा, ठीक है। ये square लेंगे आप including these minus values तो answer आ गया फिर under root four, that is two, r is two. अल्फा निकालेंगे, थर्ड क्वाड्रेंट में आ रहा है तो पहले दोनों को पॉजिटिव कर लें, माइनस हटा दीजिए तो अंडर रूट 3/1 वाई अपॉन एक्स, वाई वैल्यू ऊपर आती है याद रखिएगा, एक्स की वैल्यू नीचे। टेंजेंट इनवर्स अंडर रूट 360 डिग्री होता है, चूंकि ये थर्ड क्वाड्रेंट में है। आई टोल्ड यू इन थर्ड क्वाड्रेंट यू विल ऐड अल्फा इन 180 डिग्री, योर थीटा विल बी 180 प्लस अल्फा, 180 प्लस 60 240, रेडियन में चेंज कीजिए, पाई अपॉन 180 से मल्टीप्लाई कर दें, आंसर इज कमिंग टू बी 4 पाई बाय 3। द एक्सपोनेंशियल फॉर्म इज r e पावर आयोटा थीटा, 2 टाइम्स e पावर थीटा की वैल्यू रखें और आयोटा उसके साथ लगा दें, चाहे आयोटा पहले लिख रहे हैं बाद में लिख रहे हैं अच्छा होता है बाद में लिख रहे हैं। तो दिस इज योर एक्सपोनेंशियल फॉर्म ऑफ द कॉम्प्लेक्स नंबर। अगले क्वेश्चन में देखिए एक स्लॉट है 25 से 36 तक, एक्सप्रेस द गिवन कॉम्प्लेक्स नंबर्स इन रेक्टेंगुलर फॉर्म। अब देखिए ये इंटर कन्वर्जन हम कर रहे हैं, पहले रेक्टेंगुलर फॉर्म से हमने पोलर फॉर्म में किया था फिर अब रेक्टेंगुलर फॉर्म से, इससे पहले तमाम स्लॉट के अंदर हमने क्या किया एक्सपोनेंशियल फॉर्म, और अब हम कर रहे हैं पोलर फॉर्म। हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर गिवन है एंड वी आर गोइंग टू एक्सप्रेस इट इन रेक्टेंगुलर फॉर्म। चलिए देखिए इसको हमने क्या करना है, ये r is 2 और थीटा is 45 डिग्री, पता है नजर आ रहा है, ये आपका r 2 आ गया और एंगल 45 डिग्री बना दी, OP आपका ये हो गया 2 is the radius vector, एंगल is 45 डिग्री। putting the values of sin 45 and cos 45 in the given expression. आपने कुछ नहीं करना, कैलकुलेटर से उठा के ये वैल्यू sin 45 और cos 45 की लिख लेनी है, ये होती है 1 upon under root 2 दोनों के लिए, ठीक है। नीचे दोनों के अंडर रूट टू को मैंने बाहर निकाल दिया, इसको अगर आप कैंसिल करें तो ये अंडर रूट 2 हो जाएगा। अब चाहे ओपन कर लें ब्रैकेट तो अंडर रूट 2 प्लस अंडर रूट 2 आयोटा, दिस इज योर रेक्टेंगुलर फॉर्म ऑफ द कॉम्प्लेक्स नंबर। जो कॉम्प्लेक्स नंबर पोलर फॉर्म में आपको दिया था हैज बीन एक्सप्रेस इन द रेक्टेंगुलर फॉर्म। एनी प्रॉब्लम पे एनीबॉडी, हेलो गुड क्वेश्चन जी, वी आर डूइंग द इंटर कन्वर्जन। अब बताएं क्वेश्चन 28 में 135 डिग्री, 135 डिग्री विल बी इक्वलेंट टू 45 डिग्री इन द सेकंड क्वाड्रेंट। देखिए 135 डिग्री की वैल्यू वैसे तो आप कैलकुलेटर से डायरेक्ट रख लें,
आजकल के कैलकुलेटर में हर चीज मौजूद है। तो बस सीधा सीधा cos 135 आपके पास आएगा माइनस 1/2 और sin 135 1/√2 डायरेक्ट आप लेंगे। जब आप इसको अंदर मल्टीप्लाई करेंगे ये अंडर रूट से अंडर रूट कर जाएगा, ये भी अंडर रूट से अंडर रूट कर जाएगा, माइनस 1 प्लस आयोटा। एनी प्रॉब्लम? किसी को समझ आ रहा है? आप सबकी आवाज नहीं आ रही। अटेंडेंस लगा के सब लोग चले गए या कुछ बैठे सुन रहे? जी सर सुन रहे हैं। एक्सक्यूज मी सर, मेरी अटेंडेंस नहीं हुई। अब ये अटेंडेंस का टाइम नहीं है। बोलो कौन है, क्यों नहीं हुई, वजह क्या है, बताओ पहले वजह। मोहम्मद अमर हुसैन 11208। मैंने सबका नाम कॉल किया था आपकी, क्यों नहीं हुई? सर मेरी वजह यही है कि मेरे सर इंटरनेट डिस्कनेक्ट हो रहा है, बार-बार नेटवर्क थोड़ी प्रॉब्लम कर रहा है। तो फिर इसमें कसूर तुम्हारा है ना, नेटवर्क ठीक से लो, दूसरा वाला हटाओ। आईडी, अपनी आईडी बताओ जल्दी से। नहीं सर आज 11208 है। 11208। चलो अब आइंदा सर से डिले नहीं करो, बीच में मोहम्मद अहमद हुसैन पूरी जो है ना ये सीक्वेंशियल ऑर्डर। ओके सर। लेक्चर खराब होता है कि नहीं होता? जी सर नेक्स्ट टाइम ट्राई करूंगा। बिल्कुल सर नेक्स्ट ट्राई करूंगा। ठीक है, जहां तक सबको समझ में आ गया, एनी क्वेश्चन नॉट क्लियर टू एनीबॉडी? तो अभी आपने क्या पढ़ा है, हमने रेक्टेंगुलर से पोलर में चेंज किया, हमने रेक्टेंगुलर से एक्सपोनेंशियल में चेंज किया, हमने पोलर को रेक्टेंगुलर में चेंज किया, ये इंटर कन्वर्जन की हमने तीनों फॉर्म्स की। कोई प्रॉब्लम अप टिल दिस स्टेज नहीं होना चाहिए। अब जो मैं टॉपिक करने चला हूँ मोस्ट इम्पॉर्टेंट, इसमें से आपको पेपर में भी सवाल होगा, असाइनमेंट में भी होगा, क्विज में भी होगा, तो नेक्स्ट टाइम आप तैयार रहिएगा क्विज के लिए। ऑल ऑफ यू, बताने की जरूरत तो नहीं है, थर्ड वीक में नॉर्मली एक क्विज होता है आपका। ओके सो बी रेडी फॉर अ क्विज नेक्स्ट टाइम। बहुत सारा हमने पढ़ लिया, और अब ये जो मैं टॉपिक पढ़ा रहा हूँ बी केयरफुल, इसमें एक साइंटिस्ट का नाम है डी मोवरीज, उसका असल नाम है मोवरीज थ्योरम है, उसने थ्योरम बनाई थी कॉम्प्लेक्स नंबर की होल पावर को सॉल्व करने के लिए और कॉम्प्लेक्स नंबर की फ्रैक्शनल पावर यानी रूट मालूम करने के लिए। देखिए ना, किसी 4 की पावर 1/2 का मतलब क्या है, आपने उसको स्क्वायर रूट लिया है। 9 की पावर 1/3 है, इसका क्या मतलब है, हमने क्यूब रूट लिया है। तो 1/2 में होगा माइक बंद कर लेना। पता नहीं 3 दफा बता चुका हूँ कि प्लीज अगर कोई फजूल नॉइज हो रहा है आपके तरफ तो प्लीज क्लोज योर माइक। देखें पूरा सेशन हमारा सिर्फ अटेंडेंस में गुजर जाता है, ये 20-10 मिनट के बाद ये सेशन खत्म होगा, एक सेशन इसके बाद और आपको अटेंड करना है, ठीक है, 40 मिनट्स को, देन योर क्लास विल बी ओवर। एक चीज आप सबसे ये पूछनी थी कि बासपत लाइट चली जाती है आजकल, पत्नी कंट्री वाइड प्रॉब्लम चल रहा है, अगर इन केस खुदा ना खास्ता कभी फुल टाइम लाइट हमारी नहीं रही तो इंटरनेट भी बंद हो जाता है, फिर मैं आपको मैसेज भी नहीं कर सकता हूँ। तो व्हेन टू टेक योर मेकअप क्लास अगर खुदा ना खास्ता कभी चेंज हो रही है, अल्लाह से दुआ यही करें कि ना हो, लेकिन इन केस हो गई, व्हाट विल बी द सूटेबल डेट एंड टाइम? आज ही के दिन शाम को रख लें 6 से 9, अगर खुदा ना खास्ता कभी ऐसा हो। यस, आप सब लोग फारिग होते हैं ना, कोई क्लास तो नहीं होती, 6 से 9 तो किसी की भी क्लास नहीं होती। कोई जवाब नहीं आ रहा मुझे। सैटरडे या संडे में? नहीं नहीं, सैटरडे संडे को एक क्लास पहले ही रखी हुई है। 6 to 9 फ्री होते हैं ना, सभी लोग फ्री होते हैं।
मसला क्या? यस सर, 6 to 9 बेटर है। हाँ बेहतर, और उसी दिन का काम उसी दिन करने तो अच्छे। ये और बात है कि हमारी सुबह की लाइट गई और रात तक ना आए तो फिर तो ये हम शाम को भी नहीं ले सकते। देन आई इन्फॉर्म यू ऑन, SMS कर लूँगा आप सबको। लेकिन अगर खुदा ना खास्ता अगर मॉर्निंग में जैसे इस वक्त हम पढ़ रहे हैं लाइट नहीं हो तो थोड़ी देर तो आप वेट कीजिएगा, शायद लाइट आ जाए और विल कंटिन्यू। लेकिन अगर आप समझिएगा कि आधे से ज़्यादा टाइम लाइट नहीं आई तो फिर हम शाम को करेंगे क्लास अपनी सेम डे फ्रॉम 6 to 9। चलते हैं आगे, ये मेरा टॉपिक चल रहा है उसके बारे में सुन लें। यह है पावर्स एंड रूट्स ऑफ द कॉम्प्लेक्स नंबर, डी मॉरिस थ्योरम। ये फॉर्मूला डायरेक्ट मैंने लिख दिया, बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जा रहा। टू द पॉइंट हम बात करते हैं पावर ऑफ ए कॉम्प्लेक्स नंबर। तो पहली जो इम्पॉर्टेंट थिंग है कि अगर रेक्टेंगुलर फॉर्म में आपको नंबर दिया हुआ है कोई कॉम्प्लेक्स नंबर तो उसको चेंज कीजिए पोलर फॉर्म में। डी मॉरिस थ्योरम इज अप्लाइड ओनली इन केस योर नंबर इज इन पोलर फॉर्म। ओके, ये आप देख रहे हैं पोलर फॉर्म में। तो आर आपका मॉडुलस है, तो ब्रैकेट में कॉस थीटा प्लस एटा साइन थीटा, और इसकी होल पावर एंड हम ये पावर ले रहे हैं, ये इंटीग्रल पावर है, 3 है 5 है 10 है कुछ भी है। तरीकाकार है, गौर से सुन लीजिए, दैट यू रेज योर मॉडुलस टू दैट पावर, इस आर की पावर ये बना दे जो भी दी हुई है, 7 है तो 7 ले लेंगे, आर पावर 7, और इस 7 को यानी जो भी पावर है इसको अपने मल्टीप्लाई करना है विद द एम्पलीट्यूड इन कॉस ऑफ एन थीटा प्लस आयोटा साइन ऑफ एन थीटा। दोनों थीटा जो लिखे हैं साइन कॉस के आगे, इन दोनों को आपने एन से मल्टीप्लाई कर देना। तो द मॉडुलस इज रेज्ड बाय दैट पावर एंड द एम्पलीट्यूड इज मल्टीप्लाइड विद दैट नंबर, जो भी पावर में नंबर दिया हुआ है उसे ना अपने एम्पलीट्यूड को मल्टीप्लाई कर देना। ये तो है पावर रूल, पावर ऑफ। कहते ना इंसान के बच्चे को एक या दो दफा बता दो तो समझ में आ जाती, और जानवर के बच्चे को जब तक डंडे से ना मारो उसको समझ नहीं आता, है ना? ये हाल है जी सर, हकीकत है। कितनी दफा बोल रहा हूँ डोंट डिस्टर्ब द क्लास, जहां से भी शोर हो रहा है सबको पता है कि कहाँ से हो रहा है तो उसको बंद कर ले अपने माइक को, लेकिन बात समझ भी नहीं आ रही। सो 4 times आई रिपीटिंग माई सेंटेंस। चलिए अल्लाह इनको हिदायत दुआई कर सकते हैं, आमीन। अच्छा जी, अब देखिए जो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट चीज है उससे भी इम्पोर्टेंट, पावर वाला तो आसान है, रूट वाला जरा सा मुश्किल है। मुश्किल कुछ भी नहीं होता जब तक आपको समझ आ जाए, तो कोई चीज मुश्किल नहीं है, मुश्किल सिर्फ उस वक्त तक है जब तक आपको समझ में नहीं आ रही चीज। नाउ इज द रूट ऑफ ए कॉम्प्लेक्स नंबर। देखिए सारे रात को बैठ बैठ के एक एक 12 बजे तक आपके लिए नोट्स बना रहा होता हूँ मैं, जब इतनी इसमें एफर्ट्स कर रहा हूँ जस्ट बिकॉज ऑफ यू पीपल के ज़्यादा अच्छी तरह एक्सप्लेन कर सकूँ अपनी राइटिंग में। देखिए क्वेश्चन किताब में भी सॉल्व आपको मिलेगा एग्जाम्पल के तौर पर, वो इतना स्टेप्स को स्किप कर देते हैं कि वो आपको समझ नहीं आती कि इस स्टेप के बाद ये स्टेप आया कैसे। तो मैं जो क्वेश्चन कर करके आपको समझा रहा हूँ ताकि आपको डिटेल में हर स्टेप समझ में आ जाए। तो इस गवर्नमेंट में आप गवर्नमेंट में कुछ नहीं है, मेरे बहन जो सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं, मादरचोद। सर आप इनको रिमूव कर दे, क्लास बंद करो वाले को। कितनी शर्म की बात है, कितनी शर्म की बात है। कौन इनको रिमूव करते, तो इनका कैसे पता चलेगा हुई स्टॉकिंग? सर पार्टिसिपेंट पे क्लिक करें, आपके पास लिस्ट खुल जाएगी सारे पार्टिसिपेंट। अच्छा फिर यही करता हूँ, क्या करूँ, बहुत देर हो गई, शराफत की बात समझ में नहीं आ रही।
असल में सर ये ना रोटी नहीं खाते है, घास खाते है। सर एक बिल्कुल ही घास खाने वाले। सर एक काम ये करेंगे, माइक म्यूट कर दे सबके, माइक म्यूट कर देंगे ना सबके, तो कोई वो नहीं होगा मसला। माइक म्यूट कर दें। फिर आप लोग मुझसे डिस्कस कैसे करेंगे, कुछ पूछनी होगी तो। सर टेक्स्ट कर देंगे। कर दो सबके म्यूट। नहीं चले, ये जो मुझे नजर आ रहा था मैं शो करता हूँ। सर म्यूट कर दें जिसको। चलिए मैंने आपको अलाउ कर दिया है कि आप, वैसे तो म्यूट कर दिया मैं। हाँ म्यूट हुआ नहीं हुआ? हेलो आप सबका म्यूट हो? नो सर म्यूट नहीं हुआ। म्यूट हो रहा है। म्यूट नहीं हुआ सर। अच्छा सर मीटिंग लॉक कर दें। मीटिंग लॉक कर दें, फिर आ ही नहीं पाएगा जो भी ये कर रहा है, वो आ ही नहीं पाएगा। फिर मीटिंग लॉक कर दें। अब हो गया ना? नो सर नहीं हुआ। क्या कहा ये? इसमें ये तो लिख रहा है कि म्यूट अलाउ पार्टिसिपेंट्स को अनम्यूट। ये मैं इसको सर म्यूट ऑल करेंगे सर तो म्यूट हो जाएगा। अब बोलो म्यूट ऑन क्यों नहीं म्यूट आ रही है सर? सर आप मीटिंग लॉक कर दें, बस यही काम हो सकता है। जो आईडी और स्टूडेंट आईडी और नाम के साथ आए सिर्फ उसको इन करें। आईडी को क्या कर दूं? लॉक कर दूं? ये कैसे होता है? यस सर मीटिंग लॉक कर दें ताकि कोई दोबारा इन ना हो सके। ये मुझे बताइए कैसे मीटिंग लॉक होगी? सर ये हमारी क्लास में कोई नाम चेंज कर करके कर रहा है। आप मीटिंग भी लॉक कर देंगे ना तो बच्चे फिर भी नाम चेंज करके कर रहे हैं।